बाइक न्यूट्रल है ना, न्यूट्रल है, मैं सेल्फ का बटन दबाता हूँ, सिर्फ टक टक साउंड आ रहा है, बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है। इसका जो सेल्फ है, सेल्फ मैंने पूरा ओपन कर दिया, सेल्फ को बाहर निकाल लेते हैं। भाई साहब इसकी जो हालत है इतनी ज़्यादा ख़राब है, देखो इतनी ज़्यादा डस्ट इसके अंदर है, बहुत ही ज़्यादा है। आज आई हुई मेरे पास सुजुकी की हयाते बाइक है और ये बाइक में प्रॉब्लम है सेल्फ की। बाइक सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो रही, जब हम सेल्फ का बटन दबा रहे हैं तो टक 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 साउंड आ रहा है और सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो रही। आखिर क्यों नहीं हो रही, आगे वीडियो में आप लोगों को फुल जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो को करते हैं स्टार्ट। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज़। तो आज आई हुई मेरे पास सुजुकी की हयाते बाइक है और ये सेल्फ के लिए आई है। ये बाइक सेल्फ स्टार्ट नहीं है, सेल्फ स्टार्टिंग की प्रॉब्लम है। तो पहले चाबी को ऑन करके न्यूट्रल लाइट इसकी देख लेते हैं, फर्स्ट क्लास है। बटन जैसे ही दबा रहे हैं तो टक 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 साउंड आ रहा है सेल्फ का बटन दबाने पर। यहाँ से का जो रिले है ना, रिले बिल्कुल ठीक है, वायरिंग बिल्कुल ठीक है। जो प्रॉब्लम है, कमी है, वो है सेल्फ में। इसका जो सेल्फ मोटर है, सेल्फ मोटर बाहर निकालना पड़ेगा। देखो अगर बटन दबाने पर वायरिंग से कोई प्रॉब्लम होती है तो कट कट जो साउंड आ रहा है टक टक, वो साउंड नहीं आता बटन दबाने पे। ये वाला जब मैं बटन दबा रहा था ये वाला, तो यहाँ तक करंट आ रहा है, ठीक है। यहाँ से सेल्फ में करंट जा रहा है लेकिन सेल्फ घूम नहीं रहा है। इसका रिले बिल्कुल ठीक है। अगर आप लोग कहो तो मैं इसे एक बार चेक करा देता हूँ डायरेक्ट लगा के। ये देखो, ये मैंने डायरेक्ट किया दोनों वायर को, रिले को सेल्फ पे। अगर सही होता तो यहाँ से स्टार्ट हो जाती बाइक, लेकिन इसमें सेल्फ में प्रॉब्लम है। रिले इसका ठीक है, वायरिंग बिल्कुल ठीक है। अब इसका जो खोलना पड़ेगा हमको, ये सेल्फ ये लगा हुआ, खोलना कैसे वो मैं आप लोगों को एक बार समझा देता हूँ। देखो सामने दिख रहा है आप लोगों को, एक स्क्रू दिख रहा होगा जिसमें वायर लगी हुई, ये वाले स्क्रू और ये वाला बोल्ट, ठीक है। 8 नंबर का इधर है, एक स्क्रू स्क्रूड्राइवर से इसको खोल लेना। और जो दूसरा वाला सेल्फ में ये लगा हुआ है 8 नंबर का, तो ये 2 बोल्ट और जो एक स्क्रू है इसको खोलोगे, सेल्फ बाहर निकल आएगा। तो चलो अभी मैं इसका जो सेल्फ है ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद इसको बाहर निकालते हैं। सेल्फ के दोनों बोल्ट मैंने खोल लिया, स्क्रू भी खोल दिया जिसमें वायर फंसी हुई थी। अब इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ, सेल्फ ये निकल गया पूरा बाहर। अब इसको ओपन करते हैं। ओपन करने से पहले इसमें क्या करना है, ये चीज़ का ध्यान रखना। इस पर एक मार्किंग बनाना है हमको। सबसे पहला काम इस पर एक मार्किंग बनाना पड़ेगा। तो चलो इसमें एक मार्किंग बना लेते हैं। जब ये 2 अलग अलग हों तो जब इसको फिटिंग करते टाइम ना, यही टाइमिंग हमको मिला के लगा देना है। जो 2 स्क्रू हैं इसके पीछे वो मैच हो जाएंगे। कहीं पे भी एक टाइमिंग दे देना इसकी, दोनों उसमें। अब इसके स्क्रू खोलना है, दोनों स्क्रू खोल लेना है इसको डर से। ये भी स्क्रू खुल गया। अब इसको इस तरीके से अलग करना है। ये देखो इसकी अंदर की हालत देखो, डस्ट कितनी ज़्यादा इसके अंदर भाई साहब। ये देखो देखो। चलो इसकी मोटर जो है अलग करते हैं। ये वाला बहुत ही ज़्यादा ख़राब हालत है यार इसकी, बहुत ज़्यादा। इसको बाहर निकालते हैं। इसमें देखो देखो इसमें कितनी ज़्यादा, इसके अंदर डस्ट तो भरी पड़ी है यार, पूरा फुल है। इसके जो कार्बन है दोनों ख़त्म हो चुके हैं, दोनों कार्बन ख़राब हो गए हैं। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये देखो खोल के ही दिखा देता हूँ आप लोगों को। इसका जो कार्बन है, कार्बन पूरे डेड हो चुके हैं, एक्सपायर मतलब ख़राबी हो चुके हैं। और ये देख रहे भाई बहुत ही ज़्यादा स्प्रिंग तक टूट गई हैं। जो स्प्रिंग 2 लगी होती हैं वो भी टूट गई हैं। तो चलो अभी मैं इसको स्क्रू को खोल के ये कार्बन निकाल लेता हूँ बाहर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसकी हालत कितनी ज़्यादा ख़राब है, मतलब ये ख़त्म ही हो चुका है। इसमें कार्बन जो है नए चेंज हो जाएंगे तो बाइक जो सेल्फ स्टार्टिंग की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अभी मैंने एक कार्बन तो निकाल दिया, दूसरा वाला कार्बन निकालने के लिए मुझे इसको पूरा क्लीन करना पड़ेगा। तो पूरा जो सेल्फ है ना, सेल्फ क्लीन कर लेते हैं बढ़िया तरीके से धुल लेते हैं। जितनी भी डस्ट वगैरह सारी निकाल देते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डस्ट है इसके अंदर।
इसको क्लीन कर लेते हैं, इसको भी क्लीन कर लेते हैं, उसके बाद इसको फिटिंग करते हैं। कैसे करना है वो मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा। अभी मैंने A to Z सेल्फ वाला सामान क्लीन कर लिया, जितना मुझसे हो सका भाई, बहुत ही ज़्यादा कर दिया है क्लीन। अब देखो इसके 2 कार्बन ये हैं, ठीक है, एक ये कार्बन है और एक ये कार्बन है। तो इसको क्या करना पड़ेगा, देखो ये वाला जो कार्बन है इसको यहाँ से यहाँ पे इसको कट करके जॉइन कराना पड़ेगा कैया और रांगा से। ये वाले कार्बन को यहाँ पे जॉइन, वो वाला निकाल देना यहाँ से जहाँ से जॉइंट है, और इसको जॉइन करा देना है कैया और रांगा से। तो मैं इसका काम कंप्लीट कर लेता हूँ पहले। अभी मैंने एक कार्बन जो है वो कंप्लीट कर दिया है भाई, एक कार्बन मैंने लगा दिया उसी तरीके जैसे मैंने आप लोगों को दिखाया था। ये देखो रांगा और कैया से मैंने इसको जॉइन कर दिया एक कार्बन। दूसरा वाला जो कार्बन है ये स्क्रू से टाइट होगा, ठीक है। इसको आप लोगों को कुछ इस तरीके से टाइट कर देना है। और ये कौन सी बाइक का है कौन सी नहीं है ये आप लोग कमेंट से करना, तभी मैं बता पाऊँगा किस बाइक का इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। कमेंट्स करना, 10 कमेंट्स कम से कम चाहिए तभी बताऊँगा। अब इसको यहाँ पे सिंपल सा है, यहाँ पे स्क्रू से इसको टाइट कर देना है। अब इसके दोनों कार्बन फिटिंग हो गए, ये देखो फिट कर दिया है, दोनों कार्बन सेट है। अब इसमें स्प्रिंग लगाना है और सेट करना है इसको। ये जो स्प्रिंग है, पहले स्प्रिंग को सेट करना है यहाँ पे, ठीक है। अब इसके ऊपर एक कार्बन को सेट करना है, ये स्प्रिंग और ये कार्बन ऐसे लग जाएगा, ये कुछ इस तरीके से। बस इतने पे इसको पकड़ के रखना है स्क्रू ड्राइवर से। चलो ये काम मैं स्क्रू ड्राइवर से कर लेता हूँ। उसके बाद जो फिर दूसरा वाला कार्बन है उसको भी इसी तरीके से फंसाना है। दोनों कार्बन किस तरीके से लॉक किया हुआ ये आप लोग ध्यान देना। देखो दोनों स्क्रू ड्राइवर से मैंने इसको लॉक किया है, 2 स्क्रू ड्राइवर पतला वाला, एक उस साइड में उसको लॉक किया और इसको इस तरीके से लॉक किया, ये पकड़ के रखा। अब इसके बीच में हमको मोटर डालना है, मोटर। तो इसको और अंदर, यार 1 मिनट, ये प्रॉब्लम कर रहा है थोड़ा सा ये वाला। बस अब ठीक है। अब इसको बीच में मोटर रखना है और हल्का सा नीचे वाला उठाना ऊपर, ये बैठ गया। देखो दोनों कार्बन बैठ गया और मोटर भी बैठ गई। चलिए ये हो गया कंप्लीट। अब जो इसका कार्बन मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। ये वाला थोड़ा सा बाहर रखना, बॉडी में टच ना हो पाए। ये वाला बॉडी में टच नहीं करना इसको, जिस पे कैया और रांगा से जॉइन कराया था उसको। अभी ये ठीक है, सही है। अब इसका जो मैग्नेट वाला कवर है वो लगाते हैं। ये इसकी टाइमिंग मैंने यहाँ पे अंदर ना बुश लगा हुआ है, बुश पे ग्रीस लगा दिया है, ग्रीस लगा देना है बुश पे। और अब इसको मैं बैठाता हूँ। आगे वाली मोटर पकड़ के रखना और आराम से बैठ जाएगा ये। देखना जो मैंने टाइमिंग मिलाई थी ना, वो टाइमिंग ये देखो, ये बिल्कुल इसके सामने। अब ये जो 2 बोल्ट है ना, ये आराम से फंस जाएंगे। देखना ये देखो, ये डायरेक्ट फंस गया, ये भी फंस गया, ये देखो। अब इसको टाइट कर लेते हैं। हो गया सेल्फ इसका कंप्लीट, बिल्कुल कंप्लीट है। बस इसको बाइक में फिटिंग करना है। तो चलो मैं इसको फिटिंग कर लेता हूँ, उसके बाद सेल्फ मार के चेक करते हैं। इस सेल्फ हमारा फिटिंग हो गया, सारे स्क्रू और बोल्ट मैंने लगा दिए है वायर के साथ में। अब सेल्फ मार के दिखाता हूँ। ये देखो फर्स्ट क्लास स्टार्ट हो रही है। A few moments later. फाइनली गाइस, इस बाइक में जो सेल्फ स्टार्टिंग की प्रॉब्लम थी वो हो गई है सॉल्व। आप लोगों ने वीडियो में देखा किस तरीके से मैंने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया, जो सेल्फ स्टार्टिंग की प्रॉब्लम थी। जब हम बटन दबाते थे तो टक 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 साउंड आ रहा था और बाइक सेल्फ से स्टार्ट नहीं हो रही थी, वो प्रॉब्लम हो गई है सॉल्व। तो ये वीडियो में आप लोगों को फुल जानकारी मिल गई होगी। तो ये वीडियो करते हैं एंड।
ये वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना। और मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ।